Hello and welcome to Ghosh tutorials. I am विद्युत कुमार. गुड मॉर्निंग, नमस्ते. कैसे हैं? आज के क्लास में हम लोग ऑर्थोग्राफी के पार्ट 2 पर चर्चा करेंगे. आज का यह क्लास बहुत ही इम्पोर्टेंट है. यह स्टूडेंट्स और टीचर्स दोनों के लिए नॉलेजेबल है. As we know, there are 26 letters in English alphabet. Out of 26 letters, 5 are known as vowels and rest are known as consonants. जैसा कि हम लोग जानते हैं कि इंग्लिश अल्फाबेट में 26 लेटर्स हैं, जिनमें 5 को वॉवेल्स और रेस्ट 21 को कॉन्सोनेंट्स के रूप में एक्सेप्ट किया जाता है. वॉवेल के बगल में फोनेटिक रिप्रेजेंटेशन दिया गया है, जिसके बारे में मैं अपनी अगली क्लास में चर्चा करूंगा. द लेटर्स विच कैन बी साउंडेड इंडिपेंडेंटली, यानी वे वर्ण अथवा अक्षर जिसका उच्चारण हम बिना किसी दूसरे वर्णों की सहायता से कर सकते हैं, उसे वॉवेल अर्थात स्वर वर्ण के रूप में जानते हैं या जाना जाता है. सच एज ए, ई, आई, ओ, यू and sometimes W and Y. Vowel sound, a sound produced by the unrestricted passage of air through the mouth is called a vowel sound. इसे हम लोग इस तरह से समझ सकते हैं कि इंग्लिश अल्फाबेट के 5 लेटर ए, ई, आई, ओ, यू को इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फाबेट में 20 साउंड्स दिया गया है, अर्थात हम लोग उसे 20 तरह से प्रोनाउंस कर सकते हैं. देयर आर 20 वॉवेल साउंड्स. इस संदर्भ में मैं आप लोगों को एक जानकारी शेयर करना चाहूंगा. बिहार सरकार के लास्ट बीटेट के एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा गया था, हाउ मेनी वॉवेल साउंड्स आर देयर. उस समय कुछ सीनियर स्टूडेंट्स के द्वारा इसका आंसर 5 प्रोवाइड करा दिया गया था, जो कि रॉन्ग था. इसका राइट आंसर 20 होगा. देयर आर 20 वॉवेल साउंड्स. सेमी वॉवेल्स, समटाइम्स W and Y आर कॉल्ड सेमी वॉवेल्स. किसी भी लेटर को हम लोग किसी वर्ड में 3 प्लेस पर रिप्रेजेंट करा सकते हैं, फर्स्ट, मिडिल और लास्ट प्लेस में. उसी प्रकार W और Y को भी हम लोग 3 प्लेस पर रिप्रेजेंट करा सकते हैं. जब W को फर्स्ट प्लेस पर लाया जाता है तो उसे कॉन्सोनेंट कंसीडर करते हैं, और जब यह सेकंड और लास्ट प्लेस पर आता है तो इसे वॉवेल कंसीडर किया जाता है. उसी प्रकार Y, W O M A N, वुमन. वुमन में W को कॉन्सोनेंट कंसीडर किया गया है. वुमन मीन्स औरत. B O W L, बाउल. बाउल मीन्स कटोरा. यहाँ W को वॉवेल कंसीडर किया गया है. B O W, बो. बो मीन्स धनुष. यहाँ W को वॉवेल कंसीडर किया गया है. Y A K, याक. याक मीन्स हिमालयी गाय या तिब्बत प्रदेश में रहने वाले सांड या तिब्बत देश में रहने वाले सांड. यहाँ Y को कॉन्सोनेंट कंसीडर किया गया है. AYES, eyes. Eyes means those persons who vote for a motion, किसी प्रस्ताव का समर्थन करने वाले लोग में Y वॉवेल कंसीडर किया गया है. BOY, बॉय. बॉय मीन्स लड़का. यहाँ Y को वॉवेल कंसीडर किया गया है. BALL, बॉल. बॉल नाउन है. नाउन में इसका मीनिंग गेंद होता है. किसी भी शब्द का नाउन और वर्ब में अलग अलग मीनिंग भी हो सकता है. BOWL, बाउल. बाउल का नाउन में मीनिंग कटोरा होता है. BOWL, बाउल. बाउल का वर्ब में मीनिंग गेंदबाजी करना होता है. जब वर्ब में हम लोग ER या OR ऐड कर देते हैं तो वह नाउन बन जाता है. जैसे BOWL
WLER, बॉलर। बॉलर मीन्स गेंदबाज। यदि आप यह समझते हैं कि BALLER बॉलर मीन्स गेंदबाज होता है तो यह रॉन्ग है। Consonant. Consonant, the letter which can be sounded with the help of a vowel sound is called consonant. यानी वे वर्ण अथवा अक्षर जिसका उच्चारण हम स्वर वर्ण की सहायता से कर सकते हैं उसे व्यंजन वर्ण कहते हैं। इंग्लिश अल्फाबेट में कुल 21 कॉन्सोनेंट्स हैं। कॉन्सोनेंट साउंड, इट कैन बी साउंडेड with the help of the vowel sounds. इसे vowel sounds की सहायता से प्रोनाउंस किया जा सकता है। इसे हम लोग इस तरह से समझ सकते हैं। इंग्लिश अल्फाबेट के 21 कॉन्सोनेंट्स को इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फाबेट के 24 साउंड से रिप्रेजेंट किया गया है। देयर आर 24 कॉन्सोनेंट्स साउंड्स। प पेन, ब बॉल, ट टेबल, ड डॉग, च चीप, ज जैम, क की, ग ग्रीन, फ फायर, व वीडियो, थ थिक, द मदर, स सी, ज जेब्रा, स शॉप, ज टेलीविजन, म मैन, न नौ, अंग सिंग, ये यस, ल लाइट, र राइट, व विन, ह हाउस। फोनेटिक्स। फोनेटिक्स यानी स्वर विज्ञान। द साइंस ऑफ साउंड्स इज नोन एज फोनेटिक्स। डेनियल जोन्स इज नोन एज द फादर ऑफ फोनेटिक्स। देयर आर 44 साउंड्स ऑफ English alphabet. Out of 44 sounds, 20 are known as vowel sounds and 24 are known as consonant sounds. इसे हम लोग इस तरह से समझ सकते हैं। इंग्लिश अल्फाबेट के 26 लेटर्स को इंटरनेशनल फोनेटिक्स अल्फाबेट के 44 साउंड से रिप्रेजेंट किया गया है, जिसमें 20 को वॉवेल साउंड्स और 24 को कॉन्सोनेंट साउंड्स कंसीडर किया जाता है। A has 8 sounds. In 99% cases, A is mostly sounded A, but in 1% case, A has 7 sounds. इसे इस तरह से समझ सकते हैं कि A को 8 तरह से प्रोनाउंस किया जाता है, बट 99% केसेस में A को अ साउंड दिया जाता है। अ बैट, अ कैट, अ रैट। VILLAGE, a village, not village. A SNAKE, a snake. A BOY, boy, a boy. A BUOY, boy. BUOY, बॉय का नाउन में मीनिंग जहाज का मार्ग दिखलाने का लंगर पर बंधा हुआ कैन या पीपा होता है। BUOY, बॉय का वर्ब में मीनिंग तैरना या उतराना होता है। BUOYANT, बुआयंट फोर्स। बुआयंट फोर्स का सिद्धांत आर्किमिडीज ने दिया था। इसका अर्थ उत्प्लावन बल होता है। Vowel is divided into 3 parts: monophthongs, diphthongs, triphthongs. इसे हम लोग इस प्रकार से समझ सकते हैं, जिस प्रकार हिंदी में स्वर वर्णों को 3 प्रकार से विभाजित किया जाता है: ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर, अपलुत स्वर। उसी प्रकार इंग्लिश में वॉवेल्स को 3 प्रकार से विभक्त करते हैं: मोनोफथोंग्स, डिप्थोंग्स, ट्रिप्थोंग्स। एक मात्रिक वर्ण को ह्रस्व स्वर, द्विमात्रिक वर्णों को दीर्घ स्वर और त्रिमात्रिक वर्णों को
प्लुत स्वर कहते हैं। MONOPHTHONG मोनोफ्थॉन्ग, मोनोफ्थॉन्ग। DIPHTHONG डिप्थॉन्ग, डिप्थॉन्ग। TRIPHTHONG ट्रिप्थॉन्ग, ट्रिप्थॉन्ग। Monophthong. Simple vowels are called monophthong. E, sheep, E, sheep. U, good. U, shoot. A, bad. A, teacher. A, bath. O, door. A, cat. A, up. A, pa. O, on. The union of two vowels is called diphthongs. E, he, e, day, u, to, oi, boy, u, go, we, oi, my, ow, how. The union of three vowels is called triphthongs. A, me, ow, hoy, hoy, tower, tower. आई होप आपको आज का यह टॉपिक अच्छा लगा होगा। आप सबों को अगर कुछ पूछना हो या कोई सुझाव देना हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। यदि आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए इस कोविड-19 के दौर में अपने और अपनों का ख्याल रखें। स्टे होम, स्टे सेफ। थैंक यू। बहुत बहुत अभिनंदन।